अरे मेरे छोटे भाई को कोई समझा लो, इतनी गर्मी में भी क्रिकेट ना खेले, वरना इसको घर आके कुछ पीने को नहीं मिला तो मुझे 10 रुपए दे देता है और मुझे बोलता है कि भैया इसमें मुझे कुछ अच्छी सी समर ड्रिंक पिला दो। मैं तो 10 रुपए का ये सामान ले लेता हूँ, लेकिन ये भुक्कड़ वहाँ पे जाकर अपनी भूख दिखा देता है। डिहाइड्रेशन की वजह से ये तो बेचारा चक्कर खा के गिर गया। तो फटाफट घर आके मैंने फ्रिज में से बर्फ, पानी और साथ में गिलास निकाल लिए। इनके अंदर मैंने 2 रुपए का ऑरेंज रसना, 2 रुपए का नींबू पानी, 2 रुपए का मैंगो रसना और 1 रुपए का जलजीरा डाल के सबके अंदर मैं बर्फ डाल देता हूँ। मैंगो वाला रसना तो हमें ठीक ठीक लगा और ऑरेंज वाले रसने का तो पूछो ही मत। और जलजीरे का